लंबे आदमियों को तो ज़्यादा दर्द हो जाता है। डॉक्टर बढ़िया तो सीधा करो पैर नीचे, सीधा करो को नीचे, सीधा सीधा पूरी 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 उल्टा हो ना। गर्दन तो खींचना है ना अभी तुम्हारी, गर्दन तो खींचना है। स्टिफनेस रहती है यहाँ पर, पेन देता है। ठीक है ठीक है। पैर उठाइए, उल्टा पैर उठाइए पूरा, लो ले लो, पैर उठाओ और उठाओ, उठा के देखो। यहाँ स्टिफनेस, यहाँ पेन आ रहा है हल्का सा। ये वाला पैर उठाना, ये रखो, ये वाला पैर लो। यहाँ पेन आ रहा है इसमें? इसमें नहीं है, ठीक है। चेक करिए ज़रा, चेक करिए। अब नहीं आ रहा? ठीक है ठीक है ठीक है। एकदम ढीला, ठीक है। एकदम ढीला रखिए। हाँ, गर्दन गर्दन बिल्कुल सीधे रखो पहले, एक बस एकदम ढीला, एकदम ढीला। लंबे आदमियों को तो ज़्यादा दर्द हो जाता है। कैसा फील कर रहे हो? हाँ सही है, खुला खुला सा, खुला खुला सा। अच्छा फील कर रहे हो? बढ़िया। फाइन एडजस्टमेंट करते हैं तो आपको कहाँ से कहाँ तक फील होता है? ये पूरा यहाँ से लेके और बैक तक, और ये यहाँ पर बहुत ज़्यादा खिंचाव महसूस होता है। जी, तो ये हम इसको एडजस्टमेंट करते हैं, जिसकी वजह से जो चीज़ प्रॉब्लम, जो स्लिप डिस्क वगैरह जो प्रॉब्लम, इससे वो प्रॉब्लम सॉल्व होती है। ठीक है जी।